हेलो दोस्तों, आज के स्वागत है आपका से इंटरेस्टिंग यूट्यूब चैनल की देखिए। और आज के इस वीडियो में हम लोग आपको बताएंगे कि आप लोग कैसे ट्रेन टिकट को ऑनलाइन बुकिंग कर सकते हैं। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक की देखिएगा, तभी आपको ये जानकारी क्लियर हो पाएगी कि आप लोग कैसे ट्रेन टिकट को अपने एक ऐप के माध्यम से बुकिंग कर सकते हैं। आपको यदि रिफंड चाहिए होगा तो आपको रिफंड भी इजीली जिस मेथड से आपने पे किया होगा उस मेथड से आपको दे दिया जाएगा। जैसे कि आप लोग कभी ट्रेन बुकिंग करते हैं, ट्रेन टिकट बुकिंग करते हैं, तो उस स्थिति में आपको जो जैसे आपने पेड किया होता है मनी को, तो आपको जो मनी होता है वो कैश देना होता है। लेकिन जब भी आप ऑनलाइन टिकट बुकिंग करते हैं तो उस टाइम आपको जो मनी होता है वो आपको ऑनलाइन ही दिया जाता है। यूपीआई के माध्यम से तरह तरह के जो नेट बैंकिंग तरीके होते हैं उस तरीके के माध्यम से आपको पेमेंट किया जाता है। पेमेंट आपको रिफंड इंस्टेंट मिल जाता है 24 आवर्स में। तो आज की इस वीडियो में हम लोग वही बताएंगे आपको कि कैसे आप लोग ट्रेन टिकट को ऑनलाइन बुकिंग कर सकते हैं। तो वीडियो को शुरू से देखकर लास्ट तक बिना स्किप किए हुए देखिएगा। यदि आप लोग चैनल से नहीं हो तो चैनल को जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। यदि आप भी ट्रेन टिकट को ऑनलाइन बुकिंग करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप लोग कैसे घर बैठे ही ऑनलाइन ट्रेन टिकट को बुकिंग कर सकते हैं। और इजीली यदि आपका ट्रेन टिकट कैंसिल हो गया तो आप लोग इजीली तरीके से इसका रिफंड भी प्राप्त कर सकते हैं। तो यदि आपने अभी तक हमारी यूट्यूब चैनल टीजस्वी को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर दीजिए। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में आ जाना है। प्ले स्टोर में आने के बाद आपको ऊपर की एक सर्च के आइकन में सर्च कर देना है। यहाँ लिखना है आपको अमेजोन। अमेजोन लिखते ही आपके सामने ऊपर एक अमेजोन का आइकन शो होगा, तो इस पर आपको बस क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर सर्च कर देना अमेजोन ऐप को। यदि आप नहीं जानते कि अमेजोन ऐप में कैसे अकाउंट को क्रिएट किया जा सकता है और इसमें लॉगिन और साइन अप कैसे किया जा सकता है, तो उसके लिए मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ, तो उस वीडियो को आप लोग जाकर देख सकते हैं। प्ले लिस्ट में आपको वो वीडियो मिल जाएगा। तो इसे ओपन कर इंस्टॉल करके इसे अकाउंट को क्रिएट करके इसे ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद आपको इसका इंटरफेस इस प्रकार से शो होगा। तो आपको कुछ नहीं करना, आपको बस यहाँ पर जब भी आप अकाउंट को क्रिएट करेंगे इस एप्लीकेशन के अंदर, तो आपको इस एप्लीकेशन के जो इंटरफेस है वो इस प्रकार से दिखाई देगा। तो अब हम आपको बताएंगे कि आप लोग ट्रेन टिकट को ऑनलाइन बुकिंग कैसे कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर सर्च अमेजोन पर एक लिखना है इस प्रकार से ट्रेन टिकट। इस प्रकार से लिखते ही आपके सामने इस प्रकार का ऑप्शन शो होने लगेगा। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर शो हो रहा है ट्रेन टिकट बुकिंग, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार का एक इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा बुक ट्रेन टिकट, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके यहाँ पर शो होगा जैसे कि आप फ्लाइट का टिकट यहाँ से बुक कर सकते हैं, बस का टिकट यहाँ से बुक कर सकते हैं, या फिर आप लोग ट्रेन का भी टिकट यहाँ से बुक कर सकते हैं। तो आपको जिस चीज़ का भी टिकट बुक करना होगा तो आप लोग इस एप्लीकेशन के माध्यम से उस चीज़ का टिकट बुक कर सकते हैं, वो भी ऑनलाइन। इंस्टेंट आपको रिफंड मिल जाएगा, रिफंड अगर आपको चाहिए तो अब आपको आगे बताते हैं कि आपको कैसे ट्रेन टिकट को बुकिंग करना है। तो दोस्तों, जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, यहाँ राजगीर लिखकर आ रहा है। तो अब यहाँ पर इंटर साउथ सिटी और स्टेशन, यानी कि जहाँ से आप चढ़िएगा ट्रेन पर, वहाँ का जो भी लोकेशन है वो आपको यहाँ पर दे देना इजीली तरीके से। जैसे कि मैं अभी जहाँ रहता हूँ वो राजगीर एक सिटी है, तो मैं यहाँ राजगीर सर्च कर लेता हूँ राजगीर। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ से राजगीर आ चुका है। राजगीर आने के बाद मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। अब जो दूसरा ऑप्शन यहाँ पर शो कर रहा है पटना जंक्शन, यहाँ पर जो शो कर रहा है मैं इस पर क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पर शो करता है इंटर डेस्टिनेशन सिटी और स्टेशन, यानी कि आप लोग कहाँ जो पहुँचना चाहते हैं। जैसे कि एक हुआ कि आप लोग यहाँ से चढ़िएगा और एक हुआ कि आप लोग वहाँ पर उतरिएगा, यानी कि आपका जो दूरी तय किया गया है। तो मैं जहाँ जाना चाहता हूँ इसका लोकेशन का नाम है पटना जंक्शन, तो मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ। अब आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा डिपार्चर डेट, यानी कि आप लोग यात्रा को कब तय कीजिएगा।
तो मैं यहाँ पर इसको ऑटोमेटिक सिलेक्टेड ही रहने देता हूँ। इसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन शो करेगा एसी ओनली। क्या आप एसी में ही जाना चाहते हैं? यदि आपको सिर्फ एसी का ही टिकट चाहिए तो इस पर आप लोग टिक कर सकते हैं, तो मुझे एसी का टिकट नहीं चाहिए। अब आपको यहाँ पे फाइंड ट्रेन पर क्लिक कर देना है, यानी कि जो भी ट्रेन होंगे इस टाइम में और यहाँ तक जाने के लिए, तो वो सब जो ट्रेन होंगे वो आपको यहाँ पे ऑप्शन की द्वारा शो करेंगे। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे राजगीर से पटना जंक्शन तक जाने के लिए 18 मई यानी कि थर्सडे को कई सारे जो ट्रेन हैं वो शो कर रहे हैं, जैसे कि बुद्ध पूर्णिमा एक्सप्रेस हो गया, राजगीरिया एक्सप्रेस हो गया, श्रमजीवी एक्सप्रेस हो गया। इसके अलावा कोई ट्रेन नहीं है, तो राजगीर से पटना जंक्शन जाने के लिए यहाँ पे तीन जो ट्रेन हैं वो शो कर रहे हैं। जैसे कि जो पहला बुद्ध पूर्णिमा एक्सप्रेस है, इसके यहाँ से आप लोग रूट देख सकते हैं। इस एप्लीकेशन का जो भी फ़ायदा है मैं वो भी बताऊँगा। यहाँ से आप लोग रूट देख सकते हैं, यहाँ से आप चेंजेस कर सकते हैं। यदि आपका मन हो गया कि आपको 19 तारीख को जाना है तो आप लोग इसको यहाँ पे क्लिक करके एडिट भी कर सकते हैं यहाँ से। अब इससे जो दूसरा फ़ायदा है कि आप लोग यहाँ से देख सकते हैं कि जो ट्रेन है वो कितने बजे से है, यानी कि कितने बजे साउथ स्टेशन यानी कि जहाँ से हम लोग चढ़ेंगे वहाँ कितने बजे ट्रेन पहुँचेगी। तो यहाँ दिखाया गया है 21:35, यानी कि रात के 9:35 PM में जो ट्रेन है वहाँ पर पहुँचेगी। तो जो यात्रा है वो 23:40 में पूरा हो जाएगा। तो यहाँ से आपको दिखाया गया है कि आप स्लीपर का बुकिंग करना चाहते हैं या 3 AC AC3 ट्रैवल का बुकिंग करना चाहते हैं। तो जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर जो AC3 AC का जो भी टिकट है वो कैंसिल हो चुका है, कैंसिल यहाँ पर शो करता है। इसके अलावा यदि आप लोग स्लीपर का टिकट बुकिंग करना चाहते हैं तो वो भी आपके यहाँ पर शो कर रहा है स्लीपर। तो जिससे स्लीपर का चार्ज है वो 145 रुपीज़ है, तो इसका आपको पे करना होगा। उसके बाद आपका जो भी ट्रेन है वो बुकिंग हो जाएगा, ट्रेन टिकट। इसके अलावा आप लोग यहाँ से देख सकते हैं व्यू तत्काल एबिलिटी, यानी कि जो भी तत्काल टिकट होगा उसकी जो भी उपलब्धता होगी वो आपके यहाँ से शो करेगी। इसके अलावा आप यहाँ से चेक कर सकते हैं चेक लेटेस्ट एबिलिटी। तो मैं यहाँ पर स्लीपर का टिकट बुकिंग करना चाहता हूँ, तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि जो फिलहाल जो ट्रेन है वो कैंसिल है। तो मैं यहाँ पे तत्काल के ऑप्शन पर क्लिक करके देखता हूँ कि ट्रेन टिकट है या नहीं है। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि जो ट्रेन है वो कैंसिल कर दिया गया है। तो इसी तरीक़े से मैं आपको जो दूसरा ट्रेन है तो मैं इसके द्वारा आपको बताऊंगा कि आप लोग कैसे ट्रेन टिकट को ईजिली तरीके से बुक कर सकते हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। तो हमने जो ट्रेन को चूज़ किया था वो ट्रेन कैंसिल था, ये बुद्ध पूर्णिमा एक्सप्रेस आज कैंसिल है 18 मई को। तो आज मैं जो दूसरा ट्रेन है राजगीर एक्सप्रेस, इसको यहाँ से देखता हूँ। तो यहाँ पर जो अवेलेबल यहाँ पर शो कर रहा है 3 AC या AC का जो भी टिकट है यहाँ पर शो कर रहा है। तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद अब मैं यहाँ से जो जिस डेट को ट्रेन है मैं यहाँ से 19 मई को सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद प्रोसीड पर क्लिक करना है। इसके बाद यदि आपने अभी तक IRCTC का यूज़र ID और पासवर्ड क्रिएट नहीं किया तो जल्दी से जाकर क्रिएट कर लीजिए। इसके लिए मैं एक स्पेशल वीडियो बना दूंगा कि आप लोग को कैसे IRCTC का एक यूज़र ID और पासवर्ड क्रिएट करना है। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ जो IRCTC का जो यूज़र ID है तो मैंने इसे यहाँ पे बना लिया। मैं आपके लिए एक स्पेशल वीडियो बना दूंगा कि आप लोग कैसे IRCTC का टिकट ऑनलाइन बुकिंग कर सकते हैं इसके माध्यम से भी। तो इसके लिए आपको ये जो यूज़र ID शो कर रहा है IRCTC का, ये आपको चाहिए होगा। तो अब आपको यहाँ पे नीचे की ओर देख लेना स्क्रॉल करके कि जो भी जानकारी आपने फिलअप की है वो सही है या गलत है। जैसे कि आप लोग राजगीर से चढ़िएगा 16:40 में 19 मई को, आप यहाँ पर देख सकते हैं आपका जो यात्रा है वो 19 मई फ्राइडे को होगा। राजगीर से पटना जंक्शन राजगीरिया एक्सप्रेस, और जो भी यहाँ पर ट्रेन का नंबर शो कर रहा है 13-233। अब आपको यहाँ से जो भी न्यू ट्रैवलर्स यात्रा करेंगे उनका यहाँ से आपको इन्फॉर्मेशन देना होगा। ये कौन कौन से यात्री हैं
वो आपके साथ इस ट्रेन पर यात्रा करेंगे, तभी आपका जो भी टिकट है वो सक्सेसफुली बुकिंग हो जाएगा। तो ऐड करने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा, यहाँ पर मैं बता देता हूँ। ट्रैवलर्स ऐड न्यू ट्रैवलर्स पे आपको क्लिक करना है, 5+ ईयर का जो भी है, तो इसके लिए आपको टिकट यहाँ से बुकिंग करना है। तो यहाँ से मान लीजिए कि मैं यात्रा कर रहा हूँ यहाँ से तेजस्वी कुमार, यहाँ से लिख देता हूँ अपना नाम, यहाँ पे इंटर करना। इसके बाद आपको यहाँ पे चूज करना है कि मेल है फीमेल है या ट्रांसजेंडर है। तो मैं यहाँ पे मेल हूँ तो मेल के यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पर एज देना है, एज आपको 5+ ईयर का देना है, यानी कि 5 साल से जो भी ऊपर के जो भी व्यक्ति हैं उनका जो भी आपको एज देना है, तो आप लोग यहाँ पर क्लिक करके दे सकते हैं। तो मेरा जो एज है वो 16 ईयर है, तो मैं यहाँ से डाल देता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ से नेशनलिटी, यानी कि आप इंडियन हैं या कोई अदर कंट्री से आए हैं, तो आप यहाँ से इंडियन भी दे सकते हैं, या आप अदर्स हैं तो अदर्स का यहाँ पर टिकट बुकिंग नहीं होगा, तो इंडियन की जगह बुकिंग होगा। तो यहाँ पर आपको ऐड ऐड ट्रैवलर पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर जो भी ऑप्शन शो कर रहा है ऐड ट्रैवलर, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर एक यात्री का जो भी यात्रा करेंगे, एक ट्रैवलर्स का इंफॉर्मेशन यहाँ पर ऐड हो गया। यदि उसी प्रकार आप लोग दूसरे जो भी ट्रैवलर्स हैं उनका यहाँ पर ऐड करना चाहते हैं, तो आप लोग इस पर क्लिक करके ऐड कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए कि यहाँ पर दूसरा जो यात्री है उसका नाम है पंकज कुमार, पंकज कुमार। इसके बाद आपके यहाँ पे मैं पंकज कुमार जो है, तो यहाँ से आपको जेंडर सिलेक्ट कर लेना, तो मेल है, उनका एज है 35 ईयर्स। और इसके बाद आपको ऐड ट्रैवलर पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि दो दो यहाँ पे जो दो ट्रैवलर शो कर रहे हैं यहाँ पर, एक तेजस्वी कुमार और एक पंकज कुमार। एक यहाँ से पंकज कुमार, दूसरा तेजस्वी कुमार, दोनों का एज, जेंडर और नेशनलिटी शो कर रहा है। अब यदि जो 5 साल से कम उम्र के जो बच्चे हैं उनके लिए आप यहाँ पे से टिकट बुक कर सकते हैं ऐड न्यू चाइल्ड पर क्लिक करके। इसके बाद आपको इस ऑप्शन को छोड़ देना है, क्योंकि ये जो ऑप्शन है ये ऑप्शनल है, यानी कि आप इसे दे भी सकते हैं और नहीं भी दे सकते हैं, इसके लिए आपको ज़रूरी नहीं है। इसके बाद यहाँ पे दिखाया जा रहा है कि जो टिकट कॉन्टैक्ट डिटेल्स, यानी कि आपसे कैसे कॉन्टैक्ट किया जा सकता है। तो यहाँ शो कर रहा है जो टिकट विल बी सेंट टू बिलो कॉन्टैक्ट डिटेल, यानी कि जो भी टिकट होगा वो आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पर सेंड कर दिया जाएगा। तो यदि आपको भी जो मोबाइल नंबर आपने दिया वो सही है तो आपको यही रहने देना। ईमेल आईडी में भी आपको कोई भी चेंजेस करना है तो कर सकते हैं, नहीं तो यही रहने दीजिएगा। इसके बाद आपको यहाँ पर से इस बॉक्स को टिक कर देना है, क्योंकि बाय चेकिंग दिस बॉक्स आई अंडरस्टैंड एंड आई एग्री विथ टर्म्स एंड कंडीशन एंड अलाउ शेयरिंग ऑफ माई डिटेल्स विथ IRCTC टू फैसिलिट बुकिंग। इस पर आपको क्लिक करके टिक करके प्रोसीड टू व्यू पर क्लिक कर देना। अब यहाँ से आपने जो भी IRCTC का पासवर्ड क्रिएट किया और यूज़र आईडी क्रिएट किया, तो आपको यहाँ से लिखना आई रिमेंबर माई पासवर्ड। तो इस पर क्लिक करने के बाद आपको पासवर्ड को फिलअप कर देना है। इसके बाद UPI, नेट बैंकिंग, वॉलेट किसी के माध्यम से भी आप लोग पेमेंट इजीली तरीके से कर सकते हैं। और आपको यहाँ पर जो भी दिखाया जाएगा मोबाइल नंबर और जो भी यहाँ पर शो कर रहा है ईमेल एड्रेस, तो इस पर आपका जो भी टिकट होगा वो आपको सेंड कर दिया जाएगा इजीली। और यदि आपको टिकट को कैंसिल करना है तो कैंसिल करके आप लोग इजीली तरीके से रिफंड को भी प्राप्त कर सकते हैं, इसके लिए कोई भी दिक्कत नहीं होगा। जैसे कि आप लोग ऑफलाइन टिकट बुकिंग करते हैं तो इसके लिए आपको लंबी लाइनें में लगनी पड़ती है, उसके बाद आपको जो भी होता है वो रिफंड देरी से मिलता है और इसके लिए आपको परेशानी होती है। तो अब आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, अब आप लोग ऑनलाइन टिकट इजीली तरीके से बुक कर सकते हैं। तो आई होप कि अभी जो बताई गई सारी जो बातें हैं आपको बताई गई है अच्छे तरीके से हो भी, तो सारी जानकारी क्लियर हो गई है। तो मिलते हैं किसी न्यू टॉपिक और न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नहीं है तो जल्दी से जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। धन्यवाद वीडियो देखने के लिए, आप सभी का दिन शुभ।